हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ एक होम रेमेडी जो कि बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी है जब उन्हें सर्दी और साथ साथ उन्हें बुखार भी हो। तो ये सर्दी बुखार कफ सभी के लिए ऑल इन वन रेमेडी है। आप प्लीज़ इसे ट्राई करें। हमें चाहिए यहाँ पे 4 से 5 तुलसी के पत्ते, छोटी कली 1 लहसुन की, अजवाइन के दाने। फ्रेंड्स, इसके अलावा हमें चाहिए हनी, 1 पिंच के करीब हल्दी, नमक भी चाहिए। तो सबसे पहले मैंने इसमें तुलसी के पत्ते डालने हैं। थोड़ा सा क्रश करने के बाद फ्रेंड्स हम इसमें डाल देंगे ये लहसुन की कली। तो फ्रेंड्स अब हम इसमें डाल रहे हैं ये अजवाइन के दाने। तो फ्रेंड्स अभी कूटने के साथ साथ हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी हम और ऐड कर रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारे पेस्ट है ये अच्छे से पिस गया है। अब हम इसे छान लेंगे। फ्रेंड्स, इसे छानने के लिए आप कोई छोटी छन्नी ले लें। चम्मच के ऊपर हम ये छन्नी रख देंगे। पेस्ट बनाया है, इसे हम छान लेंगे। यहाँ पे 1-2 बूंद पानी आप और ऐड कर सकते हैं। छान लेंगे। छानने के बाद हम इसे गैस पे बिल्कुल कुछ 1 या 2 सेकंड के लिए गर्म करेंगे। आप इसे छू के देख लें, बच्चे को ज़्यादा गर्म ना हो। इसमें हम डाल देंगे बिल्कुल 1 पिंच सॉल्ट, 1 ही पिंच हम यहाँ पे हल्दी डाल देंगे। हम इसमें डालेंगे हनी। तो फ्रेंड्स, हनी डालने से इसका स्वाद भी बढ़ जाएगा और बच्चे आराम से खा लेंगे। मेरे हाथों से ही इसे मिक्स कर दूंगी और हाथ बिल्कुल अच्छे से साफ कर लिए हैं, वॉश कर लिए हैं। और अगर आपका बच्चा 1 साल से बड़ा है तो आप ये 1 चम्मच दिन में और 1 चम्मच रात को सोने से पहले दे सकते हैं। सर्दी और कफ में बहुत ही ज़्यादा आराम आएगा, बच्चों को नींद अच्छे से आ जाएगी। प्लीज़ एक बार ट्राई करें। और ये घर की दवाई है, आयुर्वेदिक 100% होममेड है। सो इसमें कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। सो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपके लिए हेल्पफुल होगी। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच। टिल देन, टेक केयर, बाय।